गाइस, आई एम नमन कौशिक एंड आई एम अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर एट सेल्सफोर्स। आई होप आप सबने रिसेंट पॉडकास्ट निशांत चाहर जरूर देखा होगा, जिसमें आई हैव टॉक्ड अबाउट माय ट्रांजिशन फ्रॉम अ Tier-3 कॉलेज टू अ प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी एंड आई होप यू गाइस हैव लाइक्ड इट। इफ यू हैवंट वॉच्ड इट येट, द लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन, प्लीज गो देयर एंड वॉच इट फर्स्ट। आई हैव गॉट टन्स ऑफ DMs, कनेक्शन रिक्वेस्ट दैट आई नेवर थॉट इन माय लाइफ एंड आई एम एक्सट्रीमली ओवरवेल्म्ड विद ऑल द रिस्पॉन्स, सो थैंक यू वेरी मच। सो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे more of an overview about the podcast. There were multiple questions that were DM'd to me, people asking me suggestion, how did I manage time, how did I go about my preparation for all these product based companies in details, and what are all the resources that I needed, how did I keep myself motivated during the down times that I had. So all these things we'll be discussing in this video, and then also I'll just give an overview why I'm on YouTube suddenly, and was it always on the cards, or like what are my plans regarding the YouTube channel that I'm starting with this video. So yeah, let's get on with the video. So let's start with a brief introduction about me. So I belong to a very small village called Utloda in Jhajjar district of Haryana. LinkedIn pe my region shows as West Godavari, so kaafi logon ko lagta hai that I'm from Hyderabad. No guys, I'm from Haryana, but my work location has been Hyderabad since June 2017, since the time I joined Deloitte. So yeah, after that I did my BTech from my HMRITM college in IP University, New Delhi, and after that I was campus based at Infosys. I got trained for 4.5 months in Infosys Mysore, and then I was at Pune, and just while I was about to finish my service bond with Infosys, I tried switching to other companies, and then I had a couple of offer letters and I chose Deloitte Hyderabad, because Hyderabad was an emerging IT hub back then. So that's how I came to Deloitte Hyderabad in June 2017. And after that, after serving there for the 2.5 years, I made my transition to Salesforce. बहुत लोगों ने मुझसे पूछा, सर आप टाइम कैसे मैनेज करते थे, आपके सेटिंग प्रॉब्लम थी तो आप लैपटॉप पे कोडिंग कैसे करते थे। So my home was in Kondapudar and my office used to be in Meenakshetar. So those who are in Hyderabad, they might be able to relate more to it. So agar aap normally jaoge to 15-20 minute ka rasta hota tha, but in traffickers it used to be almost 45 minutes to 1 hour. So वो टाइम हमें कम्यूट का टाइम घटाना था, उसमें एक तो आपको फैटिक हो जाता है ट्रैवल का, दूसरा आपका मन नहीं करता, फिर घर आ गया क्या पढ़ोगे, और एक घंटा तो आपका चला ही गया है। फिर आप डिनर करने लग जाते थे, देन अगर आप डिनर करते हो आपने कोई सीरीज स्टार्ट कर ली, देन यू विल बी लाइक या अब तो पढ़ना है ही नहीं, अभी तो ये एपिसोड खत्म करना है। तो वी हैड टू कट ऑफ दैट टाइम, सो वी केम अप दैट विल स्टे इन ऑफिस आफ्टर आफ्टर ऑफिस आवर्स, विल हैव अ डिनर इन द ऑफिस इटसेल्फ, एंड देन विल स्टडी फॉर 2.5 to 3 years। फिर वो पढ़ के हम 11:30 अगर ऑफिस से निकलते तो 15 मिनट में घर भी पहुंच जाते थे, एंड देन आफ्टर गोइंग होम यू जस्ट हैव इनफ टाइम टू जस्ट हैव अ बिट ऑफ गॉसिप विद योर फ्रेंड्स, एंड देन यू कैन गो टू बेड अकॉर्डिंगली। सो या दैट काइंड ऑफ स्ट्रेटजी रियली हेल्प मी इन मैनेजिंग माई टाइम इन ड्यूरिंग द वीक डेज, एंड देन वीकेंड्स पे आई यूज टू प्ले क्रिकेट फॉर श्योर, सैटरडेज सुबह में खेलने जाता था, एंड देन आफ्टर कमिंग आई गो डायरेक्टली टू द क्लास, एंड then after class I used to come and do my assignments, and weekends used to be like that. So ek sitting problem tha, to main ghar pe laptop coding I used to avoid most of the time. So what I'll do is I'll just pick up my notebook and just start writing pseudo codes on them. So jo bhi meko mere institute se assignments milte the, so I used to just work on them on the notebook itself. सो या पॉडकास्ट के बाद मेरे को बहुत सारे डीएम्स आए कि सर व्हाई डिडंट यू कम टू जर्मनी, इवन जो इंडियन जर्मनी में रह रहे थे उन लोगों ने भी इतने टेक्स्ट में लाइक सर यू शुड हैव जस्ट कम टू जर्मनी, इट्स सो नाइस हियर। सो गाइस देयर वर कपल ऑफ फैक्टर्स दैट आई कंसिडर्ड, वन थिंग वाज द टैक्सेशन सिस्टम ऑफ जर्मनी हैड लाइक अराउंड आई थिंक 43% टैक्स फॉर बैचलर बैक देन, that if I calculate my salary in India from Salesforce and there, so it was like almost there was not some significant gap. That was one thing. Second thing, I had that back pain problem, and several doctors have suggested me to get my back operated ASAP, so that I did not want, and also corona outbreak bhi news mein aane laga tha, so there were multiple factors I considered that I didn't go to Germany. So yeah, regarding the resources, data structures, mostly I did the assignments that were provided by my institute.
I used to, do either whiteboard coding or notebook coding for that. Because I had that sitting problem, मैं बैठ नहीं पाता था ज़्यादा देर, तो मेरे को irritation होता रहता था, I could not concentrate on the logic. So I came up with this कि मैं notebook पे pseudo code लिखूँगा, I'll try to run, basic test cases on my own, on the notebook itself. And then when I'm confident that my code is okay, I'll just, run that in my machine and I'll just compare whatever the outputs were. So that was one way that I came up with just to tackle this back pain. And regarding system design, मैंने बहुत सारा system design केवल YouTube से पढ़ा है. There are multiple YouTubers out there doing an outstanding job at it, I would say. मैं link description में दे दूँगा जहाँ से आप लोग भी जाकर उस चीज़ को देख सकते हो. मैंने अपनी habits develop कर ली थी कि जैसे मैं खाना खा रहा हूँ, instead of watching movie or series, I used to start some system design video कि चल यही देख लेता हूँ, खाने खाते खाते कुछ तो दिमाग में घुसेगा. If I'm traveling somewhere, I'll just put on my headphones and YouTube पे मैं वीडियो लगा के सुनता रहता था कि कुछ तो दिमाग में घुसेगा. सो और अगर मैं ऐसा नहीं करता था, इवन ड्यूरिंग वीकेंड्स अगर मैंने मूवी देखने लग गया हूँ, मैं तो पता नहीं अंदर से गिल्ट आने लग गया था कि वाई एम वेस्टिंग टाइम ऑन मूवी, वाई एम वेस्टिंग टाइम ऑन बिंजिंग समथिंग. इस टाइम में मैं कुछ पढ़ ही लेता, इस टाइम में मैं कुछ सुन ही लेता. सो मोस्ट ऑफ माई टाइम पास यूज टू बी या तो मैं फ्रेंड्स के साथ बैठ के गॉसिप करता था, या मैं क्रिकेट खेलता था, या फिर मैं आराम से अगर मैं म्यूजिक भी चला रहा हूँ, म्यूजिक सुनने के बाद थोड़ी देर मन किया कि चल एक वीडियो तो मैं ऐसे ही देख लेता हूँ, तो मैं वीडियो चला के बैठ जाता था. बट आई स्टॉप बिंज वॉचिंग एवरीथिंग बैक देन. सो उससे बहुत सारा टाइम बच गया, क्योंकि अगर आप बिंज वॉच स्टार्ट करते हो, आपने एक एपिसोड स्टार्ट किया है, यू विल गो टू सेकंड, यू विल गो टू थर्ड, एंड इट्स अ नेवर एंडिंग स्टोरी. सो दैट्स हाउ आई ट्राई टू मैनेज माय टाइम देयर. देन या देयर इज मल्टीपल डीएम्स, व्हाट ट्रिगर्ड कि सर देयर आर लॉट ऑफ कंटेंट ऑन इंटरनेट. वी आर ऑफन कन्फ्यूज कि क्या पढ़े और क्या नहीं पढ़े, किस कंपनी के लिए क्या पढ़े. कोई कहता है लीड कोड पे 500 प्रॉब्लम्स कर लो, कोई कहता है हैकर एमबीए 5 स्टार बन जाओ, कोई कोड शेफ, कोई देयर आर मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स आउट देयर. सो इज इट वर्थ इट और इज इट नॉट वर्थ इट, हाउ शुड वी फोकस कि हमें क्या पढ़ना है और हमें क्या नहीं पढ़ना है. सो देयर वर लॉट ऑफ डीएम्स आस्किंग दिस, आई वुड से इन थाउजेंड्स आई गॉट सच डीएम्स कि सर व्हाट स्ट्रेटजी शुड वी अप्लाई. सो फॉर दैट आई विल स्पीक फ्रॉम माय ओन एक्सपीरियंसेस कि I'm more of a strategic coder rather than a competitive coder. I never, coded just to be a 5-star coder somewhere. I coded because I wanted to get a good job. And I was good with the logics. That was my own motivation. That is, I'm being real as anything here. कि मैं क्या करता था, मैं प्रॉब्लम्स देखता था, मेरे लॉजिक अच्छे थे, मैं लॉजिक को सोचता दिमाग में, मैं नोटबुक पे करता, मैं फिर उसको रीट्रेट करता कि मैं क्या सही कर रहा हूँ क्या गलत कर रहा हूँ. एंड देन आई यूज टू व्हेन आई वाज श्योर ऑफ माय सूडो कोड और माय लॉजिक, आई वुड रन दैट ऑन माय मशीन एंड आई जस्ट सी लाइक वेयर आई कैन इम्प्रूव. सो आई वॉज नॉट मच ऑफ अ कॉम्पिटिटिव कोडर और मैं हर टॉपिक के बहुत सारे क्वेश्चन नहीं करता था. रेदर देन गोइंग डीप इन टू सम टॉपिक, आई प्रेफर ब्रेथ फर्स्ट काइंड ऑफ एल्गोरिथम कि हर टॉपिक के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स आप पढ़ो, जस्ट प्रैक्टिस ऑन देम एंड देन टारगेट सम कंपनीज दैट यू वांट टू अप्लाई फॉर, उनके इंटरव्यू एक्सपीरियंसेस पढ़ो, टॉक टू द गाइस हु आर वर्किंग देयर, इफ यू हैव सम फ्रेंड्स आउट देयर, म्यूचुअल फ्रेंड्स व्हाटएवर, एंड देन वो एक्सपीरियंसेस से ट्राई टू जस्ट प्रिपेयर अकॉर्डिंगली. दैट वॉज माई स्ट्रेटेजी कि भाई हर डायरेक्शन में मैं नहीं भागूंगा, अगर हर डायरेक्शन में भागा तो मैं कहीं का नहीं रहूंगा. बिकॉज जब हमने लिंक्डइन से स्टार्ट किया था और सॉरी लिंक्ड लिस्ट से स्टार्ट किया था, जब हम 2 घंटे ऑफिस में बैठ के कर रहे होते थे शुरू में, तो 2 महीने के आसपास में हम लिंक्ड लिस्ट ही खत्म नहीं कर पाए थे ऑफिस में बैठे बैठे. एंड दैट वाज सो पेनफुल कि यार 2 महीने में हमारी प्रोग्रेस केवल लिंक्ड लिस्ट है, और वो भी पूरा नहीं था एज फॉर गीक्स फॉर गीक्स के अगर मैं क्वेश्चन सेट उठाऊँ तो दैट वॉज ऑल्सो मिसिंग. सो फर्स्टली कंटेंट विल बी एवरीवेयर, लॉट ऑफ कंटेंट, इट्स यू गाइज हैव टू डिसाइड कि भाई मुझे इतना करना है, इस कंपनी के लिए इतना रिक्वायर्ड है, इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, इस तरह का रोडमैप मेरा होना चाहिए, देन स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर इट. और ज़रूरी नहीं है कि आप हर कंपनी के लिए प्रिपेयर करो. फर्स्टली फाइंड दैट रेंज, इंटरव्यू एक्सपीरियंस से आपको पता लग जाएगा कि कौन सी कंपनी आपके लेवल के क्वेश्चंस पूछ रही है. आज के दिन मे बी यू आर आई वुड से इन प्रॉब्लम सॉल्विंग यू आर 1 out of 10, बट इवेंचुअली यू हैव द पोटेंशियल, यू ऑलवेज हैव दैट गट फील. So that is very important to prepare roadmap for yourself. So that is one thing that I'm here on YouTube ki I'll with my own experiences and experiences from my friends jo mere saath mere hi jaise college se the, and wo log aaj life mein kafi achhi jagah pe hain, to
I thought ki why not share our experiences so that kisi ko help ho jaye, to that's well and good. So that's a motivation that I have to start this YouTube channel. Another thing that that I always think of ki if there are multiple guys out there who are not tech geek, sabko data structure karne mein utna maza nahi aata hai, but they can do data structure. So why not mix our tech with a hack? So that's why the tagline of my channel is bit of tech and bit of hack. So hum coding karenge, hum data structures bhi padhenge, hum system design bhi padhenge, hum sab kuch karenge, but there won't be any specific tech geek content. Bahut sara internet pe aap padhiye, main aapko acche channels ka main apni taraf se recommendation dunga jo mujhe help kiye the. लेकिन आप मतलब इट्स एन ओपन स्पेस, तो सबको पता भी होगा हर चीज़ का. सो इट्स जस्ट दैट आई ट्राई टू हेल्प इन वट एवर वे आई कैन हियर. सो मल्टीपल डीएम्स आस्क मी लाइक, सर हाउ डिड यू प्रिपेयर योर रिज्यूमे, बिकॉज मोस्ट ऑफ द प्रोडक्ट कंपनीज दे डोंट इवन कंसिडर रिज्यूमेज कमिंग फ्रॉम सर्विस बेस्ड एम्प्लॉयज. तो कैसे आपने रिज्यूमे प्रिपेयर किया, डज रेफरल यू नो रियली हेल्प. सो ये सब क्वेश्चन, सो विल टॉक अबाउट रिज्यूमे प्रिपरेशन, यू नो डिफरेंट कंपनी वाइज रोड मैप, डिफरेंट स्किल सेट वाइज रोड मैप. ऐसा नहीं है कि सारी कंपनी डेटा स्ट्रक्चर वाले को ही पैसा देती हैं. देयर आर मल्टीपल कंपनीज आउट देयर जो इफ यू आर गुड एट जावास्क्रिप्ट एंड यू नो इट्स रिलेटेड फ्रेमवर्क, दे पे यू हेफ्टी अमाउंट. इफ यू गुड एट सिस्टम डिजाइन, दे पे यू हेफ्टी अमाउंट. सो इंटरव्यू एक्सपीरियंस मोस्टली डिपेंड ऑन यू नो हाउ मच एक्सपीरियंस यू आर इन टू दैट फील्ड. So we'll come up with some research and some companies that you know most of the guys can relate to, and you know they don't feel ki yaar humse to na ho payega. So that mindset we will have to change, kyunki agar main kar sakta hu coming from a very small village, you guys can surely do it. So yeah, and also there was one you know one debate going into my DMs ki sir tier 1 and tier 2 colleges have a bit of advantage ki company unke campus mein aati hai. And you know they get selected easily. So guys, I would beg to differ there. वो लोगों ने बहुत मेहनत की है. Some of them are studying from 10th class, some of them are like 11th, 12th, तो सबने की है. Then they got into those colleges. Plus उन चार साल भी उन्होंने मेहनत ही की है. They have been studying, they have been you know they have been having the same routine for all those 4 years. और तब उनको the only difference is कि दे हैव दो रोल मॉडल्स, क्योंकि पास वो कम्युनिटी, उनके पास वो सीनियर्स है जो उनको गाइड कर सकते हैं. एंड दे हैव दैट बिलीव कि मेरे उस सीनियर का हुआ था तो मेरा भी हो सकता है, क्योंकि उनके पास रोल मॉडल उनके सामने है. बट गाइज कमिंग फ्रॉम यू नो लोअर टीयर कॉलेजेस, दे डोंट हैव दोज रोल मॉडल्स. उनके लिए रोल मॉडल वही रहता है कि भाई चलो जॉब लग जाए, उनके लिए इंस्पिरेशन ही है, जैसा ही मेरे लिए था कि भाई बस जॉब लग जाए. सो हम बात किया करें, हम बात करेंगे कि हाउ वी विल टैकल दिस टीयर 3 कॉलेज प्रॉब्लम्स, कि हम कैसे वो कम्युनिटी बिल्डअप करेंगे, हम कैसे रोल मॉडल्स डेवलप करेंगे जिनको हमें फॉलो करना चाहिए, हम कैसे रेज्यूम प्रिपेयर करेंगे, अपना कंपनी वाइज रोड मैप कैसे बनाएंगे. सो ऑल दीज थिंग्स विल बी यू नो टेकन केयर ऑफ, और रेदर आई शुड से कि विल ट्राई टू यू नो टैकल दैम थ्रू दिस चैनल. एंड या गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट आई like to convey to you guys is motivation factor. So be sure about your motivation, क्योंकि the path is difficult but it's not impossible at all. But you should have the right motivation. ऐसा होगा कि आपने डेटा स्ट्रक्चर स्टार्ट किया, दो दिन आपने किया, आपने 20 क्वेश्चन भी कर दिए, बट थर्ड डे आपको लगेगा यार मुझसे नहीं हो रहा. आप एक क्वेश्चन में अटके, आपने 2 घंटे दिए, 4 घंटे दिए और नहीं हुआ, then you'll be like मैं जिस जहाँ पे हूँ I'm happy there, I don't want to mess it up, मैं खुश हूँ, मुझसे नहीं हो पाएगा ज़्यादा. So those days will come, and I guarantee you those days will come sooner rather than later. So उसके लिए you should have a strong motivation. और motivation कुछ भी हो सकता है. It could be love for the, you know, most of the guys it would be love at that age. It could be you know heartbreak. It could be that you never got those opportunities, but now you have a role model. So yeah, you are already a sincere student. That's fine enough. Money could be a big motivation कि मेरे को तो इतना पैसा कमाना है. So yeah, there could be any motivation, but find yours. Motivation is the most important thing in this journey. आपको हर तीसरे चौथे दिन आपको लगेगा कि भाई अब मुझसे नहीं हो पाएगा. हर इंटरव्यू में रिजेक्ट होने के बाद आपको लगेगा यार am I worth it? मेरी बेइज्जती तो नहीं हो जाएगी इंटरव्यू में जाके. Will the interviewer you know make mock out of me? Things will be like that. They have been like that with everyone. आप LinkedIn पे सक्सेस स्टोरीज पढ़ते हो तो आपको लगता है कि यार सब ये Amazon में है, ये Google में है, ये Microsoft में, Salesforce में, सो पीपल आर आउट देयर. लेकिन कोई अपनी फेलियर स्टोरी लिखता ही नहीं है. इफ यू गो देयर एंड आस्क दोस गाइस सेपरेटली, दे विल टेल यू हाउ मेनी इंटरव्यूज दे हैव फेल्ड व्हेन दे रीच देयर.
I failed in like almost 20 interviews. Germany ke liye maine 20 interview diye the aur har ek mein main rejected tha. Then finally I got a couple of offer letters from Europe. I gave many interviews in the product based companies in India. I cracked only 2 out of them. Service based companies, I was rejected in 3 or 4 interviews. So if I have to aggregate all of it, I failed in almost 25 to 27 interviews in that 6 to 8 months period. But the only motivation was I knew what I had to do. I was never afraid of rejection. Har interview ke baad main ghar jata tha aur main dekhta tha ki maine aaj ye galat kiya, ye sahi kiya, aaj main ye seekh ke aaya hu. And that should be your mindset. कि नेवर बैक डाउन. डरो मत कि जो लोग वो बड़े कंपनीज में है कि वो लोग भाई वो तो अलग ही चीज़ है. नहीं भाई, तुम भी सेम हो, सभी सेम है. जस्ट फोकस ऑन योर सेल्फ, फोकस ऑन योर स्ट्रेंथ्स, यू नो, ट्राई टू वर्क ऑन योर वीकनेसेस कि कैसे टाइम को मैनेज करना है, हमें बिंज वॉच नहीं करना है, हमें गेमिंग से ध्यान हटाना है, एंड हाउ टू मेक योर स्टडीज इंटरेस्टिंग. सो दैट्स अ वेरी बिग पार्ट. जस्ट थिंक कि तुम लोग हारे नहीं हो अभी तक, तुमने बड़ी कंपनी या बड़ा कुछ क्रैक नहीं किया है लाइफ में, तो इट्स जस्ट दैट यू आर लिटिल बिहाइंड और धीरे धीरे हम वहां पहुंचेंगे. सो फाइंड योर मोटिवेशन, यू नो, गेट ऑन विद इट. और भाई आया तो बता के जाएगा. थैंक्स गाइस, प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को. एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा.